नमस्कार दोस्तों, मैं जगमोहन सचदेवा आज फिर से आप सभी का फेसबुक लाइव सेशन में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपके जो भी सवाल हैं जीवन के किसी भी एस्पेक्ट से जुड़े हुए, आपकी हेल्थ से जुड़े हुए, एक्यूप्रेशर के माध्यम से, रेकी के माध्यम से, रंग चिकित्सा के माध्यम से, मैग्नेट थेरेपी के माध्यम से, उनमें आप किस तरह अपने जीवन को, अपने स्वास्थ्य को बेहतर कर सकते हैं, वो मैं डेफिनेटली यहां बताने की पूरी कोशिश करूंगा। और जितने लोग फ्री ऑनलाइन एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग चाहते हैं वो भी अपना नाम और अपना व्हाट्सएप नंबर नीचे शेयर कर सकते हैं ताकि आप फ्री एक्यूप्रेशर की ऑनलाइन ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकें। तो दोस्तों, जो भी आपका सवाल है हेल्थ से रिलेटेड, यहां नीचे आप उसे लिखना शुरू करिए और उसके अकॉर्डिंग मैं आपको उसके ट्रीटमेंट पॉइंट जो एक्यूप्रेशर के माध्यम से होते हैं, रंग चिकित्सा के माध्यम से होते हैं, वो मैं यहां पे आपको बताऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक की जो प्रॉब्लम्स है उनसे रिलेटेड प्रॉब्लम। जैसे कि बहुत सारे लोग हैं जिनको छींकें आती हैं, अस्थमा हो जाता है, ब्रोंकल अस्थमा हो जाता है, एलर्जिक रिनाइटिस हो जाता है। दोस्तों, जैसे हम बड़े शहरों में रहते हैं, खासकर दिल्ली जैसे शहर में जहां पॉल्यूशन का लेवल बहुत ही हाई रहता है, तो दोस्तों हाई पॉल्यूशन एरिया में रहने की वजह से जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक है, खासकर जो लंग्स हैं, वो वीक हो जाते हैं। तो एक्यूप्रेशर में ऐसे कौन से बिंदुओं का इस्तेमाल किया जाए जिससे आप अपने फेफड़ों को, अपने लंग्स को, अपने अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक को, अपनी इम्यूनिटी को मजबूत रख सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले उसी से हम शुरुआत करते हैं। दोस्तों, ये जो हाथ का एरिया आता है, ये जो अपर एरिया, अगर हम इस तरह देखें तो ये वाला जो एरिया है, ये एरिया आपके लंग्स का एरिया है। आपको क्या करना है, इस तरह की जो एक्यूप्रेशर की जिम्मी होती है, इसको इस एरिया पे स्टिमुलेशन देना है, इससे इस एरिया में स्टिमुलेशन देना है। स्टिमुलेशन अगर आप बायलैटरल देते हैं, मींस दोनों हाथों के इस एरिया को स्टिमुलेट करते हैं, तो इफेक्ट ज्यादा और जल्दी मिलता है। ये एरिया को स्टिमुलेट करने पर ही जिन लोगों को छाती में ब्लॉकेज लग रही हो, जिन लोगों को यहां लग रहा हो कि जैसे बलगम अटकी हुई है, जिन लोगों को सांस लेने में दिक्कत लग रही हो, उन्हें रिलीफ आना शुरू हो जाता है। इसके बाद ये जो आपकी लेफ्ट कलाई है, इसमें जहां आपकी मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर आ रही है, उनकी सीध में इस कलाई के जोड़ के पास यहां पर आपको 2 क्लस्टर मैग्नेट लगाने होते हैं। ये जो मैं ट्रीटमेंट बता रहा हूं, ये छोटे बच्चों से लेकर आप बुजुर्गों तक में ये ट्रीटमेंट दे सकते हैं और उनकी इम्यूनिटी बढ़कर, उनके लंग्स की पावर बढ़कर उनको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक प्रॉब्लम्स में आराम मिलता है और उसकी इम्यूनिटी बढ़ जाती है। अब देखिए, ये जो आपको लेफ्ट कलाई में लगाना है, ये जब भी मैं लेफ्ट बोल रहा हूं तो आपको लेफ्ट में ही लगाना है। हो सकता है मिरर इमेज की वजह से आपको ये लग रहा हो कि मैं राइट हैंड में लगा रहा हूं। तो ये रिंग फिंगर है, इसकी सीध पर यहां, और ये मिडिल फिंगर है यहां पर। ये 2 क्लस्टर मैग्नेट लगाने हैं और ये जो एरिया है इसकी खूब अच्छे से मसाज करनी है। ये 2 कार्य आप करते जाइए और आप देखेंगे कि जो लंग्स की प्रॉब्लम है उसमें आपको डेफिनेटली बहुत आराम मिलेगा। जो ब्रीदिंग रिलेटेड डिसऑर्डर है, जो हैवी पॉल्यूशन की वजह से अगर आपको किसी तरह का डिस्कम्फर्ट होता है, उसमें काफी